एक औरत हवाई जहाज में बैठी थी। वो नीचे देखती है। उसका बच्चा समुंदर में गिर गया था। बच्चा तड़प रहा था और चिल्ला रहा था। दादा और दादी भी उसी जहाज में थे। वे अपने पोते को पानी में देखकर जोर जोर से रो रहे थे। लेकिन वो औरत जो उसकी मां थी, वो जोर से हंस रही थी। उसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। तभी दादी ने गुस्से में एक लात मारी और वो औरत भी जहाज से गिरकर पानी में जा गिरी। फिर अचानक दादा और दादी कबूतर बन गए। दोनों नीचे उड़कर आए और बच्चे को अपने पंखों से उठाया। उन्होंने बच्चे को एक सुरक्षित जगह पर रख दिया।